प्यारा सा दिखने वाला यह प्राणी दरअसल दामा गजेल है, जिसे कुछ लोग हेड्रा गजेल या मोहर गजेल भी कहते हैं। कुछ इंसानों ने इन प्यारे से गजेल के साथ जो किया जानकर आप भी गुस्से में लाल हो जाओगे। मगर आप भी जंगली जानवर से प्यार करते हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर ही दीजिएगा। दामा गजेल अफ्रीका, सहारा और साहेल में रहता है, जहाँ पर कुछ इंसानों ने इनका अत्यधिक शिकार कर दिया, जिस वजह से यह खूबसूरत सा प्राणी अब विलुप्ति के कगार में आ चुका है। आने वाले वक्त में क्या दामा गजेल हमें देखने को मिल सकता है?